This spicy paneer frankie is a must try. Spicy, tangy, creamy और क्या बोलूं, बहुत ही टेस्टी. सबसे पहले बटर में थोड़ा सा प्याज, गार्लिक, टमाटर, थोड़ा सा मैगी मसाला, लाल मिर्च, नमक, कैप्सिकम, पनीर अच्छी तरह पका लीजिए. Add some ketchup, some Szechuan paste, some cream and your filling is ready. Next we make a लच्छा पराठा. फिर इसमें थोड़ा सा शेजवान पेस्ट ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे स्पाइसी अच्छा लगता है. Add the filling, थोड़ा सा प्याज, चाट मसाला and your roll is ready. Enjoy this hot